आपका पैशन आपको अमीर बना सकता है, बस आप गलत टूल्स यूज कर रहे हो। कंटेंट बनाना, ब्रांडिंग करना या डिजिटल प्रोडक्ट्स बेचना, ये पहले मुश्किल था, पर 2026 में एआई ने हार्ड वर्क को स्मार्ट वर्क बना दिया है। चाहे आपको लिखना पसंद हो, पेंटिंग या गेमिंग, चैट जीपीटी और कैनवा एआई जैसे टूल्स आपकी क्रिएटिविटी को स्केल करते हैं और उसे मोनेटाइजेबल प्रोडक्ट्स में बदल देते हैं। मैंने ऐसे लोग देखे हैं जो सिर्फ एआई की मदद से अपने पैशन से महीने के लाखों कमा रहे हैं। कैसे? जानने के लिए एआई कमेंट करो और सब्सक्राइब बटन दबाओ।